मौसम सरमा की आमद है और सर्दियों के साथ ही नज़ला, ज़ुकाम और खांसी की शुरुआत भी होती हैं, जिनके लिए तैयार हो जाना पहले से ज़्यादा मुनासिब होता है। नज़ला सर्द हवा लग जाने या बहुत ठंडा पानी पीने या ठंडी रज़ाओं के खाने से भी हो जाया करता है। इसके साथ ही नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और फ्लू भी तेज़ी के साथ बढ़ना और फैलना शुरू हो रहा है, जिसकी कि एहतियात ज़रूरी होती है ताकि ज़्यादा ये आगे ना बढ़ सके। नज़ला और ज़ुकाम अमूमन सर्द हवा से या बहुत ठंडा पानी पीने से या सर्द ग़िज़ाओं से भी हो जाया करता है, या ये कि हसासियत या एलर्जी भी उसके सबब बनती है। फ्लू जो है वो ख़ास किस्म के वायरस से पैदा होता है और वो सर्द हवा में, सर्द मौसम में तेज़ी के साथ फैलता है। इसमें एहतियात सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सर्दी से बचा जाए, ठंडे पानी और ठंडी ग़िज़ाओं से एहतियात बरती जाए। एलर्जी जो हुआ करती है वो जो बहुत अरसे से रखे हुए कपड़े, किताबें, फाइलें, उसके अंदर इस तरह के जरासीम पैदा हो जाते हैं जो कि एलर्जी पैदा करते हैं, तो उनसे एहतियात बरती जाए। अगर ताली या पर्दों की सफाई की जा रही हो तो ऐसे मरीजों को वहाँ से हट जाना चाहिए, वरना नज़ले की शुरुआत हो जाती है। और इसी नज़ला ज़ुकाम का अगर सही इलाज ना किया जाए तो फिर बलगम रुक कर खांसी की कैफियत पैदा होती है और वो दिनों तक तकलीफ देती है। तो इन सब का ख्याल रखते हुए, लिहाज रखते हुए और सही मौके पर सही दवा मुनासिब होती है। के लिए सबसे अच्छी दवा जो कि सदियों से इस्तेमाल हो रही है वो जड़ी बूटियों का जोशांदा है, जैसे कि पहले पानी में जोश देकर सुबह और रात को पिया जाता है। लेकिन तैयार दवाएं भी मौजूद हैं, जैसे अगर फ्लू है तो इन्फ्यूज़ा एक बेहतरीन शरबत है जो हमदर्द ने तैयार किया है, और ऐसे वक्त में 2 चाय के चमचे सुबह और सोते वक्त उसको पीता रहना न सिर्फ ये कि फ्लू से बचाता है बल्कि शदीद नज़लों में भी मुफीद साबित होता है। इसी के साथ साथ आम नज़ले की सूरत में तिर्याक नज़ला एक अच्छी दवा है, और वो आधी चमची सोते वक्त और सुबह अगर खाई जाए तो तिर्याक नज़ला भी पुराने नज़ले में भी और मौसमी और वक्ती तौर पर होने वाले नज़लों में भी फ़ायदा करता है। अगर खांसी तक नौबत पहुँच रही हो तो फिर सुदूरी मुफीद शरबत है, और सुदूरी के 2 चमचे सुबह और रात पीना न सिर्फ ये कि बलगम को खारिज भी करता है, खांसी में आराम देता है और नज़ले के लिए भी मुफीद साबित होता है। तो इसमें सफाई रखना, सोते वक्त गर्म पानी से गरारे करना, हलक को साफ रखना और सर्दी से अपने आप को बचाना, ये वो तदाबीर हैं जिन पर अमल करके हम इन अमराज से अपनी हिफाजत कर सकते हैं। शुक्रिया।